बरांडी शराब ते पी मैं नशेइया जिम्मेदार हाँ रकबा वेच के तेन शुरू हाँ माई आज नवी नवी तुहाडे घर आई पई मैं तो जिथों तेन ले आना तेरी राह खीर त्रोड़ी है तो थाई शुरू हो गई सील घाट त्रोड़ी वे तो आज मेरे हुल्ले ही तो हैं हुल्ले हैं देख लो मैनू कोई होश है मैं तो तेरे पानी नहीं किते ना पूरा पीना था इंशाअल्लाह ताला तेन इंज नशा दे दा तेन पानी घटड़ी कोई ना मैं तो एडा बेहोश हो गया तेन बंब बमते तो मेरे नौकर हालात आके उस आके मुंह था की बैठा मुक गई है नहीं तो घंटे दूधी मौका तू जो होश है का मेरे लाल दे आधा सुरकी कोई नहीं कल्ला चल रहा डॉक्टर ही आखे तेरे गुर्दे खत्म हो वैसे छोड़ दे मैं आखा नहीं बावे मार जा सा नहीं छोड़े मैं कोई हाल है तो अंदर मुकाम जे तई मैं चलनी है तुसी या तेरा थे यो मैंने पी के गए से आते चोमना बात यो तेनु कावे नहीं लगनी कावड़ लग गया तो मैं तेन शुरू हुआ 18-19 दी बोतल बंदा बांध के पीता था आप हो तो मैंने समझांदी पई जांदा रकबा वेख गया उन्हें पता कोई नहीं मैं तो पूरी पेटी ले आंदी है तुआडा की है रकबा तुआडे घर मैंने भाभे लाए आंदे वो तो पैसे जरा ज्यादा देवे घर पुछेंदे ईसाई लाए गैर मुस्लिम दे घर बनिया तुआनु बेदीन करे ए बेदीन नहीं है लोग जुम्मा पे पढ़ देन मैं तेनु भी कब मैं तुआडे घर रह गई हूं तुआडे फर्ज बाय पूरे कर मोया तो फार्द अदा होंदे बाबा तू कोई जींदे ही चू ए होश है जा मैं कल कुत्ता लगे जाने नाबा भिरा पानी दी अंग्रेजा बनाई नहीं से कहान है भाई ये इस्लाम तो निकल जावन कुत्ते ते बंदे दा पता ना रहे हालांकि तेरे जितना नशा कोई नहीं जितना तेरे छोटी च नशा है मैं आके आके मैं महंगी हो गई है जरा छोटी नहीं जुड़े जिम्मेदार मैं तेरी एक नहीं छोड़नी मैं कोई मुकदा भी हाँ चौथा पंजवा आया पिए करेट आया मैं तो देख लो एडा नशे ही मैं वो थार जा दिखी है जितू तू निकली वो जा न भी खाए वाल न ले दो तुहाडे घर वाला ती बन के आनी न तो झबेला दे घर तरकती पई रखती पई है वो तेन दबी तो अरूड़िए च खड़े बीएमआई कोई पैदी हो हाँ ये गांधी चुनी कर एक चौका चौका इकट्ठा होया तो बोतल भरी जी बाल पी के मान पिया के सोने हो किधर गए आज तो मैनू इंज बेहोश करना मां नू मिलन ही ना दे कोई ना मिलती है कोई मुझे दे गया जेड़ा तेनू शुरू होवे ओ कोई सलाम करे तौबा कर ले तेरा नहीं जरा तौबा करे ना नहीं करे तेनू मैं बम्बी करो अच्छा तुम्हारे घर पे थे अबू धाबी भी देता चंगे बंदे नहीं मेरे कन्ने लग दिन बैठी हो जाए कोरोना लगी हो यही ते छड़े कोट पास
जे मार्क्स पावे ना तो लोग आखे ना मिट्टी चटेंदे